ओ वाह बच्चों, ये देखो यहाँ पर कितनी सारी गाड़ियां हैं। लगता है कोई यहाँ पर पार्किंग करके भूल गया है। देखो भाई सब, चलिए हम लोग जल्दी से सभी गाड़ियों का टेस्ट ड्राइव कर लेते हैं कि कौन सा गाड़ी चलाने में सबसे ज्यादा बेहतरीन लगता है। तो बच्चों यहाँ पर देख सकते हो, ओ माय गॉड, यहाँ पर एक हमारे पास है ग्रीन कलर का टिपर गाड़ी, एंड दूसरा व्हाइट कलर का टिपर गाड़ी, ओ वाह, एंड तीसरा ग्रीन कलर का, ये तो रेसिंग कार है भाई। तो देख सकते हो कितना मस्त हमारे पास गाड़ी है। एंड ये एक है हमारे पास बस। एंड यहाँ पर देखो इस पैकेट में कितने सारे बसेस है। ओ वाह, ब्लू कलर, येलो कलर, ऑरेंज कलर, व्हाइट कलर एंड पिंक कलर। और यहाँ पर देखो हमारे पास एक है रेसिंग कार रेड कलर की, उसके बाद एक और रेसिंग कार है, वाह, उसके बाद एक और रेसिंग कार। तो यहाँ पर देख सकते हो तीन तीन हमारे पास रेड कलर की रेसिंग कार है। एंड देन यहाँ पर देख सकते हो कितनी बड़ी जेसीबी, वाह, ये जेसीबी तो बहुत ही ज्यादा कलरफुल है। देख सकते हो इतने सारे इसमें कलर हैं। और बच्चों यहाँ पर देखो एक चीज तो आप लोगों ने देखा ही नहीं, यहाँ पर देखो इस टिपर में हमारे लिए टॉफी भी कोई छोड़ गया है। देख सकते हो कितना मस्त टॉफी है। आप लोगों को ये टॉफी खाना है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देख सकते हो यहाँ पर इसमें भी 2 टॉफी है, एंड देन इसमें भी 2 टॉफी है। वाह, देखो भाई साहब क्या कमाल के जेसीबी हैं, बसेस हैं, एक और बस है, एक ग्रीन कलर की कार है, एंड देन ये कार है, एंड ये कार है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो इस कार के साथ तो रिमोट भी है। ओ वाह, रेड कलर की 3 रेसिंग कार, देख सकते हो क्या कमाल का लग रहा है। तो बच्चों जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।